नमस्कार भारताचा कम्युनिस्ट पक्ष मार्क्सवादी मुंबई जिल्हा कमिटीचे मार्क्सवादी कम्युनिस्ट पक्षाचे शैलेंद्र कांबळे भारतीय कम्युनिस्ट पक्षाचे प्रकाश रेड्डी ए आय पी एस ओचे डॉक्टर विवेक मॅन्टेरो सामाजिक कार्यकर्ता फिरोज मि आणि शेतकरी कामगार पक्षाचे राजू कोरडे यांच्या पत्रकार परिषदेची ही माहिती महाराष्ट्र संध्या न्यूज चॅनेलवर आपण पाहत आहात भारताचा कम्युनिस्ट पक्ष मार्क्सवादी सी पी एम शेतकरी कामगार पक्ष भारतीय कम्युनिस्ट पक्ष सी पी आय फॉरवर्ड ब्लॉक भारतीय कम्युनिस्ट पक्ष मार्क्सवादी लेनिनवादी भारतीय राष्ट्रीय काँग्रेस रा राष्ट्रवादी काँग्रेस शरद पवार समाजवादी पक्ष रिपब्लिकन पार्टी ऑफ इंडिया धर्मनिरपेक्ष ए आय पी एस ओ आणि पी आय पी एस एफच्या वतीने मुंबईमध्ये घेण्यात आलेल्या पत्रकार परिषदेची ही बातमी आहे अमेरिकन साम्राज्यवादाच्या पाठिंब्याने इस्रायल पट्टीमध्ये सातत्याने बॉम्बफेक करीत आहे तेथील लोकांची उपासमार करून नरसंहार करीत आहे हे ताबडतोब थांबवण्याच्या मागणीसाठी आपण एकत्र येत आहोत अनेक सुप्रसिद्ध नागरिक आणि सर्व क्षेत्रातील सर्व स्तरातील प्रतिनिधी पॅलेस्टिनी लोकांच्या संघर्षाशी आपली एकजूट या सभेमध्ये व्यक्त करतील विद्यार्थी शिक्षक न्यायाधीश वकील डॉक्टर शास्त्रज्ञ पत्रकार परिषद चित्रपट निर्माते कलाकार संगीतकार कामगार संघटनांचे नेते युवक महिला आणि सर्व सामान्य नागरिक या महत्त्वाच्या सभेला उपस्थित होते बुधवार दिना वीस ऑगस्ट रोजी हो या संदर्भातलं एक आंदोलन झालं आणि आंदोलनाच्या निमित्ताने अठरा ऑगस्ट दोन हजार पंचवीस रोजी तीन वाजता मुंबई मराठी पत्रकार संघामध्ये जी पत्रकार परिषद झाली त्या पत्रकार परिषदेमध्ये शैलेंद्र कांबळे मार्क्सवादी कम्युनिस्ट पक्ष भारतीय कम्युनिस्ट पक्षाचे प्रकाश रेड्डी ए आय पी एस ओचे डॉक्टर विवेक मेंटोरो सामाजिक कार्यकर्ता फिरोज मिटीपूरवाला आणि शेतकरी कामगार पक्षाचे राजू कोरडे पत्रकार परिषदेत संबोधित करताना काय म्हणाले ते महाराष्ट्र संध्या न्यूज चॅनलच्या या व्हिडिओमध्ये आपण पाहू संयुक्त राष्ट्र में पारित किया गया था भारत देश ने उन्नीस सौ में उस पर हस्ताक्षर की और फिर से उन्नीस सौ साल में उसको एक पूरी मान्यता दी रेटिफाई की तो आज भारत देश वो जेनोसाइड कन्वेंशन न सिर्फ उसको हस्ताक्षर है पर उसका रेटिफिकेशन तो भी है इसका मतलब यह है उस जेम साहब के कुछ परिणाम हैं शायदी परिणामों में सारे बातें में यहाँ पर तो नहीं रखूँगा उनका एक परिणाम ये है कि अगर इंटरनेशनल ट्रिब्यूनल कोर्ट किसी को अपराधी घोषित करता है तो वो व्यक्ति अगर भारत देश में आ जाएगा उसकी गिरफ्तारी भारत მიახლო მომავალ განაცხადის 2024 ნოემბერ 10-ე. ისრაელში उन्होंने के बीच में सारी बातें पहुंचे इसलिए उन्होंने ऐसे कोई कार्यक्रम पर उन्होंने रोक लगाया अगर अभी वो दरवाजा खुला है ये सारी बातें हम जरूर इस तारीख को सभी पब्लिक को हम बताने वाले हैं और इस तारीख को तीन बजे से लेकर के छह बजे तक ये कार्यक्रम होगा चाहे वो धूप हो या बारिश out yeah, there. Yeah. जो इसराइल की कोशिश चल रही है ये इतने क्लिनजिंग कि वहाँ पर प्रयास होता है तो उसके खिलाफ वहाँ पर आवाज़ की जाएगी ये आवाज़ पूरे मुंबई में आगे जाने की पूरे भारत में ले जाएगी, हम हम की जिम्मेदारी है तो हमें सामने आ चुकी है मैं सबसे पहले तो जो इसराइल की पार्लियामेंट में है, आहू के जरिए जो प्रस्ताव लाया गया भारत को भी इसका निंदा करना चाहिए भारत उन देशों में से है जिन्होंने फ़िलिस्तीन को सबसे पहले मान्यता देने वाले देशों में बहुत क्लियर स्टैंड आ है लेकिन मोदी सरकार आने के बाद स्टैंड कभी ऐसा होता है कभी ऐसा होता है कभी ऐसा होता है कभी ऐसा होता, होता है हम चाहते हैं कि भारत के स्टैंड भी वही हो रहा डिमांड ये कि जो भारत के स्टैंड पुराना रहा है फिलस्तीन के साथ दूसरा की बड़ी हैरत होती है बहुत होता है देख कर कि वो देश जो खुलेआम इसराइल के साथ खड़े हैं में। इस यादलेआम खासकर अमेरिका हथियार भेज रहा है सब कुछ कर रहा है पूरी तरह सपोर्ट कर रहा है वहां भी आवाम को पब्लिक को प्रदर्शन करने की इजाजत है वहां भी फिलस्तीन के झेले लहका जाते हैं लेकिन भारत में प्रदर्शन करने की जात बहुत मुश्किल से मिलती है और फ़िलिस्तीन भारत के मित्र देशों में से दोस्त मुल्कों में से इसके बावजूद भी इसके है में इसके बावजूद भी कोई आदमी अगर फिलिस्तीन में झंडा लेकर बाहर घूमता है तो पुलिस उसको गिरफ्तार कर लेती है बहुत ही निंदनीय बात और हम सबको मिलकर इस बात का डिमांड करना चाहिए कि दोहरी और दोहरी पॉलिसी कैसी है एक कंट्री को आप दो सूर कहते हैं उसके एमबीसी और आपकी लिस्ट में भी वो दो सूर को मिले इसके बावजूद तो इसकी झंडा अगर देखे कोई घूमता है तो उसको गिरफ्तार कर लिया जाता है इसकी हमें निंदा करनी चाहिए और जैसे कि बात आ चुकी है कि कोर्ट के जरिए अदालत के जरिए हमने ये जीत हासिल की है कि गजा ये जो मेरा जो खतरेआम हो रहा है उस गाय के लिए उसके लिए एकजुटता जाहिर करने के लिए अपने दर्द को उनके दर्द के साथ मिलाने के लिए 1967 से, से गजा को ओपन जेल बना रख दिया गया है और अब पच्चीस के दो साल से लोग मुकाबला कर रहे हैं हमको अप्रिशिएट करना चाहिए जो है, सैकड़ों नहीं हजारों जो हमारे पत्रकार भाई है उनको मार दिया है। हम सबको इंसानियत के नाते इंसान होने के नाते इस जुल्म के खिलाफ खड़े होना है

क्योंकि तो मीडिया से भी प्रेशर बना और जनता पर भी बात आई कि आजाद ने जब नहीं करने देंगे और ये बोला कि कोई हमारे देशभक्ति विश्व उठाया गया ठीक है तो ये सब रेडिकल बात है वो ऑर्डर में आए नहीं बाद में जब पुलिस को बोला गया कि आप तीन और आठ अगस्त के बीच में करें दीजिए पुलिस मानेंगी वापिस कॉर्मेंट मॉटे को शायद मुकाबले और पता रहे वापिस और उसके बाद हमारे फेवर में आया और बाद में पुलिस को बोला कि आप बीस अगस्त को कटे दो और फाइनली पुलिस मानेंगे तो ये हालत है मुंबई की आधा नगान की और एक पीसफुल प्रोटेस्ट करने की बट बीस अगस्त को तो मानता हूँ कि एक टर्निंग पॉइंट है भारत के प्रोटेस्ट पॉइंट्स के लिए कि संविधान हमारे लिए जो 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 सपोर्ट है और जो हमारा लीगल व्यवस्था भी अगर सही पब्लिक प्रेशर बना तो चीज़ें हमारे साथ जाएगी धन्यवाद What are you do? माले हा पक्ष आहे त्याच्यानंतर समाजवादी पक्ष पक्ष आहे आणि विविध संघटना सामील आहेत आणि त्यामुळे आणि त्याच्या व्यतिरिक्तही आम्ही विनंती केल्यामुळे काँग्रेस पक्ष सामील होणार आणि त्यानंतर राष्ट्रवादी पक्ष सुद्धा या